एक जंगल में एक शेर और एक शरारती बंदर रहते थे। एक दिन शेर ने गरज कर कहा, मैं जंगल का सबसे पावरफुल हूँ। बंदर बोला, अच्छा तो मेरी एक चैलेंज मान लो। बंदर ने एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर लंबी छलांग लगाई। शेर ने भी कोशिश की, पर बीच में ही धप जमीन पर गिर गया। बंदर हंसी रोककर बोला, पावर सिर्फ जोर की नहीं, स्मार्टनेस की भी होती है। शेर मुस्कुरा दिया। दोनों दोस्त बन गए और उस दिन से शेर प्रैक्टिस करने लगा, बंदर कोच बन गया।